मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। ये आप ये देख रहे हो, ये डायवर्टर जो है ये पासेंस कंपनी का है और ये एशियन पेंट वालों का है। और ये जो पॉइंट दे रखा है मोस्टली जो आपने सभी ने देखा होगा, ये जो पॉइंट बनता है ये हॉट वाटर का, लेकिन इसमें क्या है नीचे से इन्होंने नीचे से हॉट वाटर कर रखा है और इसका जो लेफ़्ट साइड से इसमें टैंकी से दे रखा है और ये आपका जो फ्रेश वाटर हो गया। और अंदर का नीचे से आता है आपका स्पाउट आता है। तो ये बासेंस कंपनी का है और अच्छा प्रोडक्ट है। और जिस जिस भाइयों ने भी बासेंस कंपनी का लगाया है तो मुझे प्लीज़ कमेंट करके बताना किस किस भाइयों ने लगाया और किस किस का आपको इससे बेनिफिट मिला। तो चलिए आज आगे चलते हैं, देखते रहते हैं आपको वीडियो। और ये है मेरा हेल्प पोसेट का, जो कि मेरे जो सीट का जो सेंटर आएगा, जो टॉप आएगा उससे नीचे मैंने पॉइंट बना रखा है। और ये देखिए ये है आपके कंसील्ड, इस टंकी का जो ऑपरेट है पूरा इसका दे रखा है कि खराबी आ जाती है तो उसमें टंकी को बंद कर देंगे, काम हो जाएगा। और ये हमारा देखिए बासेंस कंपनी का, ये भी बासेंस कंपनी का टैंक है। इस टैंक में एक खासियत है कि इसका जो इंटरनल जो फिटिंग होती है वो 7 साल कंपनी आपको 7 साल की वारंटी दे रही है। मतलब कि 7 साल में अगर कोई भी परेशानी आती है तो कंपनी वाला अपना आप आके ठीक करके चला जाएगा। मतलब 7 साल तक किसी कस्टमर को कोई 1 रुपया नहीं देना। 7 साल ऑन सर्विस आपको घर पे प्रोवाइड करी जाएगी। और टेक्नीशियन भी आपको 48 घंटे के अंदर आपको टेक्नीशियन भी इसका सर्विस अवेलेबल मिल सकती है। तो आप इसे लगाइए। और मुझे काफ़ी अच्छा इसलिए लगा क्योंकि इनमें वारंटी ज़्यादा लग रही है, इसलिए मुझे टैंक बहुत अच्छा लगा। मैंने इसके अंदर फिटिंग भी देखी, काफ़ी अच्छा वायर भी दे रखे, सब चीज़ दे रखी है। तो मैं रिकमेंड करूँगा कि आप इस बासेज कंपनी को लगाइए और इसका लाभ उठाइए। चलिए अब ये देखिए, ये है आपका बेसिन डायमीटर, ये भी एशियन पेंट का ही है। और ये आपका ये आउटलेट मैंने दे रखा है, ये आउटलेट मैंने आपको दे रखा है 22 इंची पे। 2 इंची उसका फर्श उठ जाएगा तो आपका 20 इंची बचेगा। और ये आपका 42 इंची पे मैंने आपको ये डायमीटर दे रखा है। और आइए सीट के बारे में बताते हैं। ये सीट जो मैंने लगा रखी है ये अपने 9.5 इंची पे, अपना टोटल फ्लोर से 9.5 इंची पे आएगा। तो 16 से 17 के बीच में आपकी सीट लग जाएगी। इसका जो ये इसका जो पाइप है आपका फेस पाइप का, और ये 4 इंची, इन दोनों का जो है हाफ सेंटर यानी कि 5.5 इंची होना चाहिए, तभी सीट आपकी प्रॉपर सही लगेगी। अगर 1-2 सूत या आधा इंची ऊपर नीचे हो तो भी एडजस्ट हो सकती है, क्योंकि इसमें इस वाले में जो है हल्का सा मूवमेंट देते हैं एडजस्ट करने के लिए। और ये देखिए अब ये आपको दिख रहा होगा चिनाई वाले मुट्ठे होते हैं, ये चिनाई के अंदर ही पहले दबाती है, इसलिए क्योंकि जब बस सीट लगाऊंगा तो बाद में मुझे ये प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो अभी मैं लगा के इसलिए फ्री हो गया हूँ। कल मैं जब मैं 3-4 दिन बाद या मुझे कंप्लीट हो जाएगा तो मैं सीट लगाऊंगा। सिर्फ क्या है, रिंग की सीट है, इस पर नट कसना और लगाना और फिट करना है। बात का कोई ड्रिल नहीं करना, कुछ नहीं करना, ना टाइल तोड़ना, कुछ नहीं, सिर्फ सीट लगानी है। तो कोशिश करिए, मैं हमेशा ये लगाता हूँ कि फास्टनर इसको लगा के पहले छोड़ देता हूँ। और दोनों का सेंटर भी मैंने मिला लिया, सब कुछ ओके है। तो अब मेरी वीडियो को बने रहिए और जो भी मेरी वीडियो देख रहे हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो। जो भी नए हो, जितने भी हो मेरे सब्सक्राइबर जितने भी बढ़ाते जाइए। जो भी मेरे नई वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब और लाइक और ज़रूर करिए। और शेयर जितने से भी ज़्यादा शेयर करे जाए, आप उतने शेयर ही करें। और कोशिश रहेगी कि मैं जब भी आपकी वीडियो मेरा बाथरूम कंप्लीट हो जाएगा तब मैं इसकी पूरी फाइनल वीडियो भी आपको इसमें दिखाऊंगा और आपको दिखाऊंगा बासेंस कंपनी कितना बेटर बनाती है चीज़ को और कितनी अच्छे प्रोडक्ट है। हाल ही के ये अभी ज़्यादा नहीं हुए पर 7 से 8 साल हुए लॉन्च हुए, तो अच्छा प्रोसेस कर रही है। तो मैं तो रिकमेंड करूँगा कि आप बासेंस कंपनी भी लगाइए और इसका लाभ उठाइए। और सभी लोगों से गुजारिश है, जितने भी मेरी वीडियो देखते हैं प्लीज़ शेयर ज़रूर करें ज़्यादा से ज़्यादा। और मैं आपको लाता रहूँगा, दिखाता रहूँगा, क्योंकि नए नए सारी वीडियो दिखाता हूँ, कुछ नया ही आपको मिलता है देखने के लिए। और कुछ ना कुछ करता ही रहता हूँ आप लोगों के लिए, जितना आप पे कोशिश होती है हम उसके लिए आपको अच्छी चीज़ें लाते हैं। और पहली बात ये, जितनी भी मैं वीडियो बनाता हूँ ना मैं कोई ज़्यादा एडिटिंग करता हूँ, जो दिखता है मैं वही बनाता हूँ, ना कोई अलग से ऐड करता ना कुछ करता, बस नाम वगैरह ही ऐड करता हूँ। जितना हो सब कुछ आपको कस्टमर को सबको प्रोवाइड करने के लिए। तो कोशिश रही है कि आप जितने भी आप देख रहे हैं सब लोग, तो आपको एक फ़ाइनल वीडियो मैं आपको बाद में दिखाऊंगा कि बनने के बाद आपको कैसा लगता है। तो धन्यवाद आपका।